हेलो अस्सलाम वालेकुम, आई होप यू आर डूइंग वेल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं पैकेट वाली रसमलाई। तो इंशाल्लाह मैं किसी दिन विदाउट पैकेट की भी बनाऊंगी, लेकिन आज हम बनाना चाह रहे हैं पैकेट वाली रसमलाई। तो यहाँ पर मैंने अपने इंग्रेडिएंट्स जो मुझे चाहिए वो मैंने रख लिए हैं। यहाँ मैंने चीनी ली है आधा कप, ऑयल लिया मैंने 3 चम्मच, ये सूप वाले जो स्पून हैं ये मैंने 3 चम्मच लिए हैं यहाँ पर ऑयल के। मैं ये वाले जो है 2 स्पून जो है इसमें ऐड करूँगी ऑयल के। और यहाँ पे मैंने एक अदद अंडा ले लिया है, उसमें भी मैंने सूप वाला स्पून जो है वो ऐड रखा है। आप लोग कोई सा भी स्पून जो है ले सकते हैं। यहाँ पर दूध हमने बॉईल होने के लिए रख दिया है। तब हमने जो शुगर ली थी वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो अब हम इसके अंदर शुगर ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने जितनी ली थी हाफ़ कप सारी डाल देंगे। तो जितने यहाँ पे हमारा जो दूध है वो बॉईल हो रहा है, तो हम जो पेड़े मतलब रस मलाई के जो बॉल्स बनते हैं उनको जाके रेडी कर लेंगे। टू स्पून ऑयल के ऐड करने के बाद हम इसके अंदर 2 स्पून जो है अंडे के ऐड कर देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप लोगों को अपना डो जो है वो बहुत ज़्यादा थिक लगे तो आप इसके अंदर जो है अंडा जो है और ऐड कर सकते हैं। मुझे ये थिक लग रहा है तो मैं इसके अंदर 1 चम्मच अंडा जो है और ऐड करूँगी। ना अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके अच्छा सा डो जो है रेडी कर लेंगे। अच्छा, जब तक कि हमारा जो है ये अच्छे से डो हमारा रेडी नहीं हो जाता, इसके अंदर अगर आपको लगे कि नीड है, वैसे तो हमें 2 स्पून ही हमें अंडे के ऐड करने हैं इसके अंदर। अगर आप लोगों को नीड लगे तो आप लोग इसके अंदर ऐड कर सकते हैं मज़ीद अंडा। ये बहुत ज़्यादा थिक हो रहा है तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल जो है ऐड कर दूँगी, थोड़ा सा। अब हम इसको अच्छे से जो है भून लेंगे अपना। ना आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा सा ये जो है हो चुका है। अच्छा, मैं इस साइज़ के बॉल्स बनाने की जो दूध में ऐड करने के बाद ये वैसे भी ऑलरेडी हो जाए। आप लोग देख सकते हैं कि हमारा दूध जो है कितने अच्छे से बॉईल हो चुका है, इसमें बबल्स आ रहे हैं। और जब हमें दूध को इतना ही मतलब इसी तरीके से इतना ऐसा अगर हमारा दूध जो बॉईल हो रहा होगा तो ही हमारी रसमलाई के जो बॉल्स हैं वो अच्छे बन सकते हैं, अदरवाइज़ वो सही नहीं बनते हैं। और ऐसे ही दूध में हमें इस तरीके से 1 बाय 1 हम बिल्कुल एहतियात से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमें फ़ौरन इनको डाल देना है, वरना फिर ये हार्ड हो जाते हैं और हार्ड हो जाएंगे तो फिर ये ख़राब हो जाते हैं और ये ख़राब नहीं होने चाहिए। हम इसे आहिस्ता आहिस्ता हिलाते रहेंगे ताकि हमारी जो रसमलाई है बिल्कुल भी ख़राब ना हो, एहतियात से। लेकिन हमें इसका जो फ्लेम है वो हमें मीडियम रखना है और लो ही रखना है आप लोगों ने। अच्छा, तो मैंने आप लोगों को एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात नहीं बताई थी, वो है कि जो मैंने इनके अंदर वो बात ये है कि जो मैंने ये जो बॉल्स हैं मैंने इनको बीच में से इसलिए पुश किया है क्योंकि अक्सर रसमलाई जो है बीच में से कच्ची रह जाती है। तो आप लोग भी लाजमी इसको इस तरीके से पुश कर देंगे सेंटर से बीच में से, तो फिर ये कच्ची नहीं रहेगी। और आप लोग देख सकते हैं कि हमारी रसमलाई जो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। अब बस मैं आप लोगों को सर्व करके दिखाती हूँ। देख सकते हैं आप लोग गाइस, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो लजीज़ा सी रसमलाई है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह।
और ये देखिए, ये मैंने अभी टेस्ट की थी और ये आप लोग अंदर से भी देख सकते हैं, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रही है और बिल्कुल अच्छे से जो है ये पक चुकी है। मैं आप लोगों को टेस्ट करके दिखाती हूँ। डिलीशियस। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। एंड बस कीप सपोर्ट, लव यू ऑल, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर।